So once again, welcome everyone. Here you can see that we have to derive the formula of tan A plus B and tan A minus B. And after that, we'll also remember this formula. So tan A plus B, tan A minus B with the help of sin A plus B and cos A plus B. Okay. So see over here. So first tell me how we can find this, right? Tan A plus B. Obviously it will be sin A plus B by cos A plus B. Right? And mind well, here we have to use only sin A plus B and cos A plus B. They have not mentioned to use sin A minus B, cos A minus B. Okay. So, tan A plus B will become sin A plus B divided by cos A plus B. So, tan A plus B will become sin A plus B cos A plus B. Okay, we have few students are still in waiting room. Wait, I'm not able to enter them. So what is the formula of sin A plus B? Who will tell me? Raise your hand. Formula of sin A plus B. Right, Samar. Right, Ovesh. So we will write this formula. So formula of sin A plus B will be equal to. Okay. So chance will be given to everyone. Okay. So sin A cos B plus cos A sin B. Chalo, now quickly type formula of cos A plus B. Cos A plus B kya hoga? Very good. Cos A cos B minus sin A sin B. Now here we have to memorize one step. Okay. Yes. We have to remember one step. अब हमें यहाँ पे फॉर्मूला लानी है tan A plus B की only tan के टर्म्स में होनी चाहिए ठीक है तो साइन को कॉस से डिवाइड करूंगा तो टेन हो जाएगा सेम हियर साइन को कॉस से डिवाइड करूंगा तो टेन हो जाएगा और यहाँ पे भी साइन को कॉस से डिवाइड करूंगा तो टेन हो जाएगा एंड ऑन द रेस्ट प्लेसेस कॉस कॉस आपका कैंसिल हो जाएगा सो हियर आई विल डिवाइड बाय कॉस ए इंटू कॉस बी इन न्यूमिरेटर एंड डिनोमिनेटर सो मैं न्यूमिरेटर एंड डिनोमिनेटर को कॉस ए इंटू कॉस बी से डिवाइड करूंगा
So here your tan a plus b will become, अगर मैं cos a cos b से divide कर रहा हूँ तो sin a cos b divide by cos a into cos b, तो cos b आपका cancel हो जाएगा, sin a by cos a will become tan a plus cos a sin b divide by cos a cos a cancel हो जाएगा, sin b by cos b it will become tan b. फिर यहाँ पे हम divide करेंगे, so cos a cos b cancel हो जाएगा, this will become your 1 minus sin by cos tan a, sin b by cos b tan b, 1 minus tan a tan b. क्या ये पता चला students? So tan a plus tan b divide by 1 minus tan a tan b. इसमें आई होप किसी को डाउट नहीं है ना, ठीक है, क्योंकि एक स्टेप डायरेक्टली कर दिया है. इज इट क्लियर नाउ? Okay, now see, now we have to find formula of tan a minus b as well. But tan a minus b use कर, find करने के लिए हमें sin a minus b और cos a minus b use नहीं करना है. See the question carefully. हमें बस sin a plus b और cos a plus b use करना है. So how we are going to find formula of tan a minus b? So see, we will find this formula with the help of tan a plus b only. Okay, so here, your tan a minus b will be equal to tan a plus minus b. क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ? This tan of a plus minus b. Okay. तो जो tan की formula है a plus b की, उसमें मैं अब ये formula put कर रहा हूँ. That is b की जगह पे minus b रखूँगा. Okay. ये आपका हो गया tan of a plus minus b. So it is equal to tan a plus tan of minus b divided by 1 minus tan a into tan of minus b. Okay. चलो अब मुझे बताओ, अगर tan में माइनस होगा, tan के ग्राफ से याद करो, कल आपको पूरा दिखाया था, isn't it? ये आपका tan का ग्राफ है माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू के बीच में. तो अगर tan माइनस भी है तो वो क्या होगा? क्या वो माइनस tan भी होगा जैसा कल हमने साइन और कॉस के लिए चेक किया था, या डायरेक्टली इक्वल टू टेन भी होगा, या दोनों में से कुछ नहीं होगा? ओके, सो टेन ऑफ माइनस भी आपका क्या होगा? यस, वेरी गुड. ग्राफ से कैसे चेक करोगे? कोई भी एक वैल्यू पे देख लो. सो यू कैन सी ओवर हियर एट टेन पाई बाई फोर आपका आंसर मिलेगा 1, एंड टेन माइनस पाई बाई फोर वही चीज अगर आप नेगेटिव नंबर के लिए देखोगे, फॉर माइनस पाई बाई फोर you will get answer minus 1. Okay, so tan minus b will be equal to minus tan b. अगर ये चीज क्लियर हो गई तो अब यहाँ पे आसान है, we'll put this value over here. So this formula will become tan a minus बाहर आ जाएगा minus tan b, यहाँ पे भी आपका minus बाहर आ जाएगा, minus minus plus, so that is 1 plus tan a tan b. So tan of a minus b equal to tan a minus tan b divided by 1 plus tan a tan b. Okay, here Samarth is telling that screen is not visible. Samarth, screen visible है, शायद नीचे का portion नहीं दिख रहा होगा, एक line, पर वो दिख ही रहा, जो लिखा है वो दिख रहा होगा. यहाँ tan के graph के नीचे का नहीं दिख रहा होगा शायद, isn't it? Because it is due to position constraints. I can adjust. Okay. I can adjust this much. Sure. Full blank है. Okay. हाँ, yes, we can do it with another way also, Julika. But here they are asking to find with respect to sin a plus b and cos a plus b only. So, अगर other way में करना है तो उस तरीके से हम sin a minus b, cos a minus b करके भी कर सकते हैं. We will find sin a minus b, then we will divide it by cos a minus b.
ओके हाँ हाँ यस नेहा, टुडे इज लास्ट डे. हाँ दैट आई विल एक्सप्लेन. ओके अभी फिलहाल इतना देखूं. आई थिंक दिस इज ओके. सो इज इट क्लियर नाउ? टेन ए माइनस बी, ओके विद द हेल्प ऑफ टेन ए प्लस बी. Okay. Now, so let us begin the next question. Ah, yes. That Abhiram, I will send you. Okay. Now see this. So यहाँ पे आपका ये, अब यहाँ पे हमने जो tan a plus b और tan a minus b की formula derive की, वो आपको याद भी रखनी है, तो वो आज आपको formula book में लिखनी है. So tan a plus b is equal to, हमने क्या formula derive की, that is tan a plus tan b divide by 1 minus tan a into tan b. Okay. And another formula is of tan a minus b. So tan a minus b is equal to tan a minus tan b divided by 1 plus tan a tan b. ये सारी चीजें, this all you have to write in formula book 5 times. Is it clear? Now, ठीक है, तो ये क्वेश्चन 5 हो गया. इसके बाद आपको क्वेश्चन 10 में ही डाउट है ना डायरेक्ट. क्वेश्चन 6, हाँ बट क्वेश्चन 6 में भी तो अच्छा वाला क्वेश्चन है. क्वेश्चन 6 आपका हो गया. क्वेश्चन 6 में आपने वैल्यू निकाली, cos 75, sin 15, ये सारी वैल्यू हो गई. प्लीज गिव मी सम रिस्पॉन्स. क्वेश्चन 6 में किस किस को डाउट है? इट इज अ गुड क्वेश्चन, इट इज एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन. आपने जो भी फॉर्मूला पढ़ी, जितनी वैल्यूज आपको पता है उससे आपको वो निकालनी है, ठीक है. हाँ फॉर्मूला अभी नहीं याद रखना है डायरेक्ट, पहले उसको कैसे डिराइव करना है वो आप देख लो, फिर उसको याद रखना है, और कैसे याद रखना है वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है. सो हियर दे हैव गिवन अस एंगल 15, 105, 120, 130, पहले वो निकालना है. ओके सबका हो गया? किस किस को डाउट है जस्ट प्लीज लेट मी नो. क्वेश्चन नंबर 6. ओके सो ओके गुड अभिराम, गुड प्रांजल. सो डायरेक्ट फॉर्मूला अभी नहीं याद रखना है, पहले वो कैसा है वो देखना है. ओके करिश्मा, आई विल एक्सप्लेन. व्हाट अबाउट अदर्स? प्लीज गिव मी सम रिस्पॉन्स. सबने कर लिया, सबका हो गया, ठीक है. आई थिंक और भी लोगों को डाउट है, कुछ लोगों को तो डाउट है बट बता नहीं रहे. प्लीज गिव मी सम रिस्पॉन्स, शर्माना नहीं है. ओके ठीक है. सो आई एम एक्सप्लेनिंग यू वन क्वेश्चन, एक क्वेश्चन में दिखा रहा हूँ. जिनका ऑलरेडी हो गया उनके लिए तो ठीक है, ठीक है. फिर जिनका नहीं हुआ है वो इस क्वेश्चन की मदद से बाकी सारे क्वेश्चंस देख सकते हैं. सो फर्स्ट इज cos 75. सो हाउ वी विल फाइंड इट्स वैल्यू cos 75?
एनीवन कैसे फाइंड कर सकते हैं? क्या 75 पे हमें वैल्यू पता है? नहीं, बट क्या हम 75 को कोई दो अलग एंगल को के प्लस या माइनस के फॉर्म में लिख सकते हैं? दैट समथिंग प्लस समथिंग, जिस वैल्यू पे हमें वैल्यू पता है तो उनका प्लस करके हमें आंसर मिल जाए, या समथिंग माइनस समथिंग करके कुछ भी. यस, वेरी गुड. सो हम इसे लिख सकते हैं 30 and 45, बिकॉज 30 पे भी हमें वैल्यू पता है एंड 45 पे भी वैल्यू पता है फ्रॉम वैल्यू टेबल, इजंट इट? सो लेट अस राइट cos 75 एज cos 45 डिग्री प्लस 30 डिग्री और 30 डिग्री प्लस 45, सिंस एडिशन इज कम्यूटेटिव. नाउ सो व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ cos a प्लस b? इट इज cos a cos b माइनस sin a sin b. Now cos 45 is 1 upon root 2. Cos 30 is root 3 by 2 minus sin 45 is 1 upon root 2 and sin 30 is half. So, आप देखोगे यहाँ पे दोनों जगह आपका denominator हो रहा है 2 root 2. So we'll directly add the numerator, मतलब add या subtraction जो भी है. So it will be root 3 minus 1 by 2 root 2. We'll get this value of cos 75 degree. Is it clear now? So root 3 minus 1 by 2 root 2, it is given to you in option number 3. So A mein aapka aayega 3. Okay. Ab isi tarike se aap baaki sare find kar paoge? Karishma, ye pata chala? Isi tarike se baaki sare ho jayenge? But can you able to solve now rest of them? Aur baaki sab ke liye main hint de raha hoon kaise karna hai. Okay, very good. So 15 डिग्री, चलो टेल मी क्विकली किन दो एंगल्स का सम करूंगा या सब्ट्रैक्शन करूंगा? ऑब्वियसली सम में तो नहीं होगा, किसका सब्ट्रैक्शन करूंगा जिस दोनों पे मुझे पता है 30 माइनस 15, बट 30 पे पता है 15 पे नहीं. वेरी गुड. सो 45 माइनस 30, और क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ 60 माइनस 45 एज वेल? 60 माइनस 45 करूंगा तो भी तो मिलेगा ना 15. ओके, तो यू कैन यूज आइदर ऑफ देम. चलो इसके बाद 105, चलो 105 का कैसे फाइंड कर सकते हो? वेरी गुड, 60 प्लस 45. ओके चलो, देन डी 15 डिग्री, तो 15 तो अभी मैंने दिखाया, 15 इज यू कैन यूज दिस और दिस, सो दिस इज आल्सो फॉर सेम फॉर डी. नाउ ई साइन 120 डिग्री, चलो 120 डिग्री के लिए कैसे फाइंड करोगे स्टूडेंट्स? वेरी गुड, it is either 90 plus 30 or 60 plus 60, you can use both of them. chalo fir f mein hai aapka 135 degree. okay, so 135 degree ko kaise convert karoge? ha 90 plus 45. okay, ab so that's why I call that ye aapka application based question hai, sari formula ki aapko applications use karni hai. ओके, सो जस्ट यूज दोस एप्लीकेशंस, और उसमें अगर कोई भी डाउट आता है तो लेट मी नो. एंड हियर इट इज योर क्वेश्चन नंबर 6. क्वेश्चन 6 के बाद क्वेश्चन 7 आपका हो गया, प्रूव दैट कॉस 45 माइनस ए कॉस 45 माइनस बी साइन 45 माइनस ए साइन 45 माइनस बी इक्वल टू साइन ए प्लस बी. जस्ट आपको एक्सपांड करना है. क्वेश्चन 7 में एनी डाउट स्टूडेंट्स? Anyone? Question 7. Just you have to expand everywhere, right? Or cos 45 ki value rakhni hai. So after simplification, you will get value of or the expansion of sine a plus b. So if you are not having doubt in question 7, shall we move to question 8? Hint. Haan. So Karishma, usme hint wahi hai ki aap bas usko expand karo. Theek hai? So question 7 mein aapko bata raha hu wapis. So in question number 7, aapko diya gaya hai that here cos 45 minus a cos 45 minus b minus sin 45 minus a sin 45 minus b. इसको आपको प्रूव करना है sin a minus b. सो सारे प्रूव दैट आपको पता ही है, आइदर विल स्टार्ट फ्रॉम LHS टू RHS और RHS टू LHS. सो दिस इज अवर LHS. चलो अब cos 45 minus a, तो क्या यहाँ पे मैं फॉर्मूला यूज कर सकता हूँ? cos a minus cos b, that is cos 45 cos a plus sin 45
साइन ए, नहीं ये वाले फॉर्मूला मैंने यहाँ पे नहीं, तो अगर आप ध्यान से देखो समझना यहाँ पे, उससे भी इजी मेथड में हो जाएगा, सी ईयर अगर आप इसे ध्यान से देखो, सो इट इज 45 माइनस ए, इट इज ऑल्सो 45 माइनस ए, इट इज 45 माइनस बी, इट इज ऑल्सो 45 माइनस बी. अब फिलहाल के लिए मान लो मैं इसे सी ले रहा हूँ समझाने के लिए, और इसे डी ले रहा हूँ, विदाउट टेकिंग सी एंड डी ऑल्सो यू कैन डू दिस. तो डेफिनेटली ये भी आपका सी हो जाएगा और ये आपका डी हो जाएगा, बट अभी समझाने के लिए मैं ले रहा हूँ सी एंड डी. तो ये आपका पूरा फंक्शन हो जाएगा कॉस सी कॉस डी माइनस साइन सी साइन डी. चलो बोले ये किसकी फॉर्मूला हो गई, कॉस सी कॉस डी यस माइनस साइन सी साइन डी. सो इट इज फॉर्मूला ऑफ कॉस सी प्लस डी डायरेक्टली, सो कॉस ऑफ सी प्लस डी. अब आप सी और डी की वैल्यू रख दो उसके बाद, सो इट इज 45 माइनस ए 45 माइनस बी, सो 45 प्लस 45 90 माइनस ए प्लस बी आपको ऐसा आएगा. सो इट इज इक्वल टू कॉस ऑफ सी है आपका 45 माइनस ए, बी है आपका 45 माइनस बी, सो टोटल वो आपका हो जाएगा 90 माइनस ए प्लस बी. एंड अब क्लास 10th की फॉर्मूला जो इनिशियली पूरा रिवाइज कराया था मैंने, सो हाँ करिश्मा माइनस नहीं होगा इधर प्लस होगा, कॉस सी प्लस डी, कॉस 90 माइनस थीटा आपका क्या होगा साइन थीटा, सो इट विल बी साइन ऑफ ए प्लस बी. ओके एंड विच इज योर आर एच एस, इज इट क्लियर नाउ. फिर क्वेश्चन 8, क्वेश्चन 8 तो एकदम इजी है, डैम इजी, जस्ट यू हैव टू यूज फॉर्मूला ऑफ टेन ए प्लस बी. ओके सो वी विल बिगिन फ्रॉम आर एच एस, आर एच एस इज टेन पाई बाय 4 प्लस थीटा, सो हियर जस्ट यूज फॉर्मूला ऑफ टेन ए प्लस बी, सो दिस विल बिकम 10 पाई बाय 4 प्लस 10 थीटा डिवाइड बाय 1 माइनस 10 पाई बाय 4 10 थीटा, सो 10 पाई बाय 4 इज इक्वल टू 1, so 1 plus 10 theta by 1 minus 10 theta which is your LHS. Is it clear? Okay, because your 10 pi by 4 is nothing but 10 45 degree, it is 1. So ye formula bhi aapko yaad rakhni hai. Okay, aur uske baad aapka question number 9. Okay, so pehle question 8 se, question 8 sabko pata chal gaya na, jis jis ko doubt tha. To jaise maine aapko ye do formula yaad rakhne ke liye boli, उसी तरीके से आपको और दो फॉर्मूला भी याद रखनी है, विच इज योर 10 पाई बाई 4 प्लस एक्स, 10 पाई बाई 4 माइनस एक्स, और 10 45 डिग्री प्लस थीटा, 10 45 डिग्री माइनस थीटा. ओके सी हियर, तो अभी हमने देखा इफ आई एम फाइंडिंग वैल्यू ऑफ 10 ऑफ पाई बाई 4 प्लस थीटा, ओके इस फॉर्मूला की मदद से, तो इट इज 10 पाई बाय 4 प्लस 10 थीटा अपॉन 1 माइनस 10 पाई बाय 4 10 थीटा, तो ये 1 हो जा रहा है, सो इट इज 1 प्लस 10 थीटा बाय 1 माइनस 10 थीटा, सेम यहां पे भी 1 हो जाएगा, 1 माइनस 10 बाय 1 प्लस 10, सो आपके फॉर्मूला हो जाएगी tan पाई बाय 4 प्लस x इज इक्वल टू 1 प्लस 10x divided by 1 minus 10x and 10 pi by 4 minus x is equal to 1 minus 10x by 1 plus 10x. Is it clear? Okay, so 10 pi by 4 plus x is equal to 1 plus 10x by 1 minus 10x. And 10 pi by 4 minus x is equal to 1 minus 10x by 1 plus 10x. Shall we move to next question? Question number 9. Question number 9 mein kisi ko doubt? It is your 10 55 degree is equal to 10 35 plus 2 times 10 20. Ye hume prove karna hai. Chalo, isme kis kis ko doubt hai? I hope isme kisi ko doubt nahi hoga. Aap bol sakte hain? Wait, just sharma mat. So 10 55, yes. तो 55 को मैं ऐसा लिख सकता हूँ 35 प्लस 20 या
35 को लिख सकते हो 55 माइनस 20, या 20 को लिख सकते हो 55 माइनस 35. बट द क्वेश्चन इज फ्रॉम वेयर यू कैन स्टार्ट. क्या तीनों में से कोई भी यूज कर सकते हो, यू शुड यूज ओनली वन? ओके, सो डेफिनेटली यू कैन स्टार्ट फ्रॉम एनीवेयर. ओके, हाँ तो चल, बट सिंस वी आर हैविंग हियर टू, तो डेफिनेटली यहां से स्टार्ट करना इजी रहेगा. राइट, वी कैन सी हियर दैट 55 इक्वल टू 35 प्लस 20. सो आइदर आई कैन यूज फॉर्मूला ऑफ हियर, राइट, 55 आपका हो जाएगा 35 प्लस 20. आप 35 को लिख सकते हो आइदर 55 माइनस 20, या 20 को लिख सकते हो 55 माइनस 35. तो कौन सा बेटर होगा? 20 को 55 माइनस 35 लिखना है, क्योंकि यहाँ पे 2 है, तो उसको हम अलग ही रखते हैं. सो देयरफॉर 10 35 को इस तरफ लेके आते हैं, तो माइनस 10 35 इज इक्वल टू 2 टाइम्स 10 20, सो इट इज 2 टाइम्स 10 55 माइनस 35. सो देयरफॉर 10 55 माइनस 10 35 इज इक्वल टू 2 टाइम्स 10 55 माइनस 10 35, 10a माइनस 10b, डिवाइड बाय 1 प्लस 10a 10b, 10 55 10 35. Is it clear now? समझ में यहाँ पे? So here, 10 55 minus 10 35 will get cancelled out from both the sides, isn't it? So 1 plus, wait, हमें तो प्रूफ करना है ना, my mistake. Sorry. So here we'll begin from 10, 20 and we'll try to come to this equation. Samajhna. So here 10, 20, we can write this as 10, 55 minus 35. So it is equal to 10, 55 minus 10, 35 upon 1 plus 10 55 into 10 35. चलो अब यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, सो इफ यू ऑब्जर्व दिस, सो नाउ 10 20 आपके पास ऑलरेडी आ गया है, ये उस तरफ जाएगा तो 10 55 माइनस 10 35 होगा. अब आपको बस 2 लाना है, तो ये तो ऑलरेडी आपको लाना ही है, ये आपको नहीं चाहिए. बट इफ यू ऑब्जर्व बोथ ऑफ देम, इट इज मल्टीप्लीकेशन और प्रोडक्ट ऑफ 10 55 एंड 10 35, एंड 55 एंड 35 आर which angles? Complementary, isn't it? 55 plus 35 का क्या हो जाएगा? 90. Okay, yes, very good. So, आप दोनों को एक दूसरे में कन्वर्ट कर सकते हो, इसीलिए ये आपका बेटर रहेगा. यहाँ पे 55 एंड 20, 35 एंड 20, इन दोनों का एक दूसरे में कन्वर्ट नहीं कर सकते, तो आपका और डिफिकल्ट हो जाएगा. आपको इन्हीं दोनों को, उससे भी आएगा, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि नहीं आएगा, बट वो कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा. अल्टीमेटली आप इन्हीं दोनों को एक दूसरे में कन्वर्ट कर सकते हो. सो किसी भी एक को कन्वर्ट कर दो. सपोज मैं 35 को कन्वर्ट कर रहा हूँ, तो 35 इज इक्वल टू 90 माइनस 55. ओके, नाउ 10 35, सो 10 35 इक्वल टू 10, 90 माइनस 55, दोनों जगह मैंने 10 अप्लाई कर दिया. सो 10 90 माइनस थीटा, इट इज कॉट थीटा. सो 10 35 इक्वल टू कॉट 55. अब कॉट 55 को हम क्या लिख सकते हैं? 1/10 थीटा. राइट, ये क्लास 10th का ही सम हो जाएगा यहाँ से, 1/10 55 आपका यहाँ पे आ जाएगा. सो 10 55 इंटू 10 35, ये प्रोडक्ट आपका हो जाएगा 1. इज इट क्लियर? ओके, सो 10 55 इंटू 10 35, ये आपका प्रोडक्ट हो जाएगा 1. सो देयरफॉर 10 20 इज इक्वल टू 10 55 माइनस 10 35 डिवाइड बाय 1 प्लस 10 55 इंटू 10 35 इज 1. 1 + 1 इज 2, तो 2 आपका इधर आ जाएगा. सो देयरफॉर 2 टाइम्स
1020 is equal to 1055 minus 1035, and we have to prove that it should be 1055 equal to. So minus is taraf aa jayega to plus ho jayega. So 2 times 1020 plus 1035 is equal to 1055. Is it clear now? Please give me some response. Okay. Shall we move to next question? दूसरा क्वेश्चन देखें. ओके चलो अब आपका फाइनल दैट इज क्वेश्चन नंबर 10. फिर आपके होमवर्क के डाउट्स एंड वो फटाफट हम कंप्लीट करके न्यू टॉपिक शुरू करेंगे. सो इन क्वेश्चन नंबर 10 दे आर टेलिंग दैट शो दैट, और यहां से भी नई फॉर्मूला याद रखनी है. तो हर क्वेश्चन, जैसा कि मैंने आपको बोला था मैथ्स में हर क्वेश्चन आपको नई नई फॉर्मूला सिखाएगा. तो यहाँ से आपको जैसे 10a plus b, 10a minus b, पहले हमने ये दो फॉर्मूला सीखी, अब 10 pi by 4 plus x, 10 pi by 4 minus x देखी. अब ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन से हम और चार नई फॉर्मूला देखेंगे, ठीक है. सो cos a plus b into cos a minus b equal to cos square a minus sin square b, ये हमें प्रूव करना है. ओके सो cos of a plus b into cos of a minus b, it should be equal to cos square a minus sin square b. Now see over here. So यहाँ पे here we'll begin, definitely we'll begin from LHS only, ठीक है. और LHS अगर आप यहाँ पे देखें step by step, so LHS is equal to cos A plus B cos A minus B. Now, so cos A plus B क्या होगा? What is the formula of cos A plus B? Already हमने use की है. Cos A cos B minus sin A sin B. Right? ये आपका first bracket. Now, cos A minus B, यहां पर मैंने लिखी फॉर्मूला कॉस ए प्लस बी की. चलो कॉस ए माइनस बी, उसको यहां पर मैं सिंप्लीफाई करूं. तो कॉस ए माइनस बी विल बी इक्वल टू कॉस ए कॉस बी प्लस साइन ए साइन बी. चलो हु विल टेल मी यहां से अब क्या कर सकते हैं? ऑब्जर्व करो दोनों को, कॉस ए कॉस बी माइनस साइन ए साइन बी, कॉस ए कॉस बी प्लस साइन ए साइन बी. कैन वी डू समथिंग फ्रॉम हियर? Very good. A square minus B square. Okay. So it is A here is our cos A cos B. Right. This is your A minus B A plus B. So cos A cos B whole square minus sin A sin B whole square. So this will be equal to, let me write here only, cos square A cos square B minus sin square A sin square B. ओके नाउ चलो अब इन दोनों को हम कन्वर्ट कर देंगे कॉस स्क्वायर ए माइनस साइन स्क्वायर बी में. ओके तो एक आपका बस रहना चाहिए कॉस स्क्वायर ए, ए में आपका बस कॉस रहना चाहिए, ठीक है. तो यहाँ पे ए आपका साइन स्क्वायर है, इसको मैं कॉस स्क्वायर में कैसे कन्वर्ट कर सकता हूं? हाँ, और बी में आपका बस साइन रहना चाहिए. पहले ये बताओ
इसको मैं कैसे कन्वर्ट कर सकता हूँ, ये कॉस स्क्वायर ए रहना चाहिए, ए में बस कॉस है, ये साइन नहीं चाहिए, तो साइन स्क्वायर ए को मैं कॉस स्क्वायर में कन्वर्ट कर सकता हूँ। एनीवन रेज योर हैंड, बेसिक फॉर्मूला, सबसे फर्स्ट फॉर्मूला, यस ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, हाँ यस अभिराम यू आर राइट, राइट आई एम वेटिंग फॉर अदर स्टूडेंट्स, हाँ सो यस मीत टेल मी साइन स्क्वायर आपका क्या हो जाएगा? हेलो सर, हाँ यस कॉस स्क्वायर है तो मुझे चाहिए साइन स्क्वायर को कन्वर्ट करना है, कैसे कन्वर्ट करूंगा? सर साइन स्क्वायर ए कैन बी रिटर्न एज कॉस स्क्वायर इनटू 90 माइनस ए, पर 90 भी हमें नहीं चाहिए ना, आई एग्री कॉस 90 माइनस ए लिख सकते हैं, उसके अलावा और कोई फॉर्मूला है हमारे पास? क्योंकि ये देखो यहाँ पे कॉस स्क्वायर है साइन स्क्वायर है, हमें जो 1 माइनस कॉस स्क्वायर है, वेरी गुड 1 माइनस कॉस, 1 माइनस कॉस स्क्वायर है, so sin square a plus cos square a equal to 1, isn't it? ये हमें पता है। तो a के लिए use करूँगा तो sin square a को convert करूँगा तो sin square आपका क्या हो जाएगा? इसको subject बनाऊँगा, cos square a उस तरफ जाएगा, 1 minus cos square a। so see here, ये cos square a as it is, okay, sorry, it is in small, और cos square b को भी मुझे